क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे महंगा क्रूज शिप एलियोर ऑफ द सीज है। ये इतना बड़ा है जिसमें 2745 कैबिन है। इसे बनाने में कितना खर्च हुआ और इसमें कुल कितना वजन है, चलिए जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े क्रूज शिप में 4 स्विमिंग पूल है और एक मूवी थिएटर है जिसमें 1380 लोग बैठकर मूवी देख सकते हैं। इस क्रूज शिप में 1314 पैसेंजर और 2150 क्रू मेंबर सफर कर सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी दोस्तों, इसका वजन लगभग 1 लाख टन से भी ज्यादा है और इसकी कुल लंबाई 362 मीटर है। ये जहाज 47 मीटर चौड़ा है। इस जहाज को बनाने में 1.5 बिलियन US$ का खर्च हुआ। अगर इंडियन रुपीज में बात की जाए तो लगभग 12,400 करोड़ रुपए खर्च हुए। इसे 2009 में लॉन्च किया गया था।